एक पेड़ पर एक गौरैया ने घोंसला बनाया और अंडे दिए। वहीं चुपके से कोयल आई और अपना अंडा भी रख गई। समय बीता, अंडे फूटे और गौरैया सब बच्चों को अपना समझकर पालने लगी। लेकिन कोयल का बच्चा बड़ा होकर गौरैया के बच्चों को बाहर गिरा देता है। गौरैया अनजाने में उसी को पालती रहती है। ये कहानी हमें सिखाती है कि चालाकी भले ही कुछ समय तक जीत जाए, पर सच्चाई हमेशा सामने आती है।